हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल वन बाइट यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है एक नई चैलेंजिंग वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में पानी पूरी खाने का चैलेंज रखा गया है। जो 1 मिनट में 15 पानी पूरी कंप्लीट करता है उसको विनर के तौर पे पूरे 100 रुपये की विनिंग प्राइस दी जाएगी। तो आइए देखते हैं इस चैलेंज में कौन कौन पार्टिसिपेट करता है और कौन इस चैलेंज में विनर बनकर 100 रुपये की विनिंग प्राइस लेकर जाता है। सो प्लीज़ जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो आइए हम इस पानीपुरी वाले ठेले से इनसे मिलते हैं। तो आपका नाम क्या है? धीरेन्द्र कुमार। इनका नाम धीरेन्द्र। आपको क्या लगता है मतलब 1 मिनट में 15 पानीपुरी लोग खा लेंगे? क्यों नहीं खा सकते? अच्छा चलिए ठीक है, इनका कहना है क्यों नहीं खा सकते। हाँ जाहिर सी बात है, हमने चैलेंज रखा है, आदमी खाने की कोशिश करेंगे। तो आप पानीपुरी रेडी करिए। लेके बनाए रखे तो कहाँ समय लगे, बनाने समय लगता है। A few moments later. तो यहाँ पर पानीपुरी मतलब कंप्लीट रखा गया है, बस इसमें पानी भर के तुरंत चैलेंजर को देना रहेगा। तो सबसे पहले इस चैलेंज में कौन कौन पार्टिसिपेट करना चाहता है? तो आप इधर चले आइए। तो ये हमारे भाई साहब पहले ही पार्टिसिपेट करे हैं पहले चैलेंजर के रूप में। तो आपका नाम क्या है? संजय नाम है। इनका नाम संजय नाम है। तो आपको क्या लगता है 1 मिनट में आप 15 पानी पूरी कंप्लीट कर लेंगे? जी जी जी। तो अगर आप इस 15 पानी अगर पूरी कंप्लीट कर लेंगे तो आपको हम 100 रुपये की विनिंग प्राइस देना चाहते हैं। तो चलिए आप चैलेंज के लिए रेडी हैं? तो देर न करते हुए हम इनके लिए टाइमर निकालते हैं और चैलेंज के लिए इनको बोलते हैं। तो हम आपको लिए टाइमर स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 आपके लिए बोलेंगे, आप तुरंत खाने के लिए स्टार्ट हो जाइएगा। 1 मिनट में आपको 15 पानी पूरी कंप्लीट करना है। तो 1 2 3 स्टार्ट। 1 2 बहुत अच्छा प्रयास रहा, बहुत बढ़िया। चलते रहिए, अभी तक 10 सेकेंड हुआ है। आप पानी जैसे देते हैं वैसे ही दीजिए, कम ना दीजिए। बहुत बढ़िया। 15 16 सेकेंड, 17 सेकेंड। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलते रहिए, चलते रहिए। जल्दी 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 जल्दी। आप पानी ना गिराइए, आप पानी ना गिराइए उसमें से। पानी पिए जा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पानी भर गया। देखते हैं कंप्लीट, बस मात्र एक बचा हुआ है। ये मतलब चैलेंज अपना कंप्लीट करने की ओर बढ़ रहे हैं। बहुत मज़ा आया और मैं ये जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। बढ़िया। इन्होंने मात्र 50 सेकंड में 15 पानी पूरी कंप्लीट करा है। तो बहुत बढ़िया इनका प्रयास रहा। तो इनसे आप मिलते हैं हम। तो आप इधर आ जाइए। तो देर न करती है, हम इनके लिए मतलब जो हमने विनर प्राइज़ रखा हुआ था 100 रुपये का, तो हम इनको देते हैं। ये रहा आपका विनर प्राइज़। तो आपको कैसा लगा मतलब इस चैलेंज में पार्टिसिपेट कर करके? अच्छा लगा। तो हमारे चैलेंज के लिए मतलब चैनल के लिए क्या कहना चाहेंगे? बेस्ट है, बेस्ट है, बहुत अच्छा है। चलिए ठीक है, अब देखते हैं अगला चैलेंजर कौन आता है, क्या इस चैलेंज को कंप्लीट कर पाता है या नहीं। तो दूसरे चैलेंज के लिए कौन आना चाहता है? तो ये दूसरा चैलेंजर ये है यहाँ पर। तो ये दूसरे चैलेंजर आ चुके हैं। आपका नाम क्या है? प्रधान। इनका नाम प्रधान है, लगता है इस गांव के प्रधान है। तो हम अभी इस पानी पूरी को मतलब अभी छोले भर के रखवा देंगे, उसके बाद तब इस चैलेंज के लिए स्टार्ट करेंगे। तो आप पानी पूरी 15 रख दीजिए। A few moments later. तो इन्होंने इस पानीपुरी चैलेंज में पार्टिसिपेट किया है। तो इनके लिए आप इधर रखिए इनको। 1 2 3 आपके लिए बोलेंगे, हम आपको लिए मोबाइल निकाल रहे हैं। 1 2 3 बोलेंगे, आपको तुरंत खाना है। अगर आप 1 मिनट में 15 पानीपुरी कंप्लीट कर लेते हो, आपको विनर के तौर पर पूरे 100 रुपये की विनिंग प्राइस दी जाएगी। तो आपको ये रहेगा कि मतलब आप 1 मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें खाने की। तो चलिए ठीक है, निकालिए इनके लिए। नहीं, कोई पैसा नहीं है, बिल्कुल फ्री है। 1 2 3 स्टार्ट। रेडी हो जाइए आप। बहुत बढ़िया प्रयास। आप पानी नहीं गिराइए, ज़्यादा कोशिश ये रहे जितना दी जा रही फुल्की में उतना ही खाइए। मतलब बहुत बढ़िया प्रयास रहा। अभी तक 18 19 सेकेंड हुआ है, करीब आधा हो गया है। बहुत बढ़िया प्रयास रहा, बहुत बढ़िया प्रयास। आप गिराइए नहीं, ज़्यादा लग रहा है गिर रहा है। बहुत बढ़िया प्रयास। भाई रेट ज़्यादा।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ये खत्म 20 फुल की कही था। हो गया। तो इन्होंने मात्र 47 सेकंड में इन्होंने कंप्लीट करा। इनसे पहले जो चैलेंजर आया तो वो 50 सेकंड में कंप्लीट किया, तो बहुत अच्छा। ये इसमें देखा जाए तो इन्होंने बहुत तेज़ी के साथ इस पानी पूरी कंपटीशन में बहुत तेज़ी के साथ खाया। तो आप इस चैलेंज के लिए मतलब क्या कहना चाहते हैं, आपको कैसा लगा पानी पूरी खाकर? बहुत अच्छा लगा, लेकिन पानी बहुत खट्टा था। अच्छा, पानी बहुत खट्टा था, तो चलिए कोई बात नहीं, इनको लग रहा है पानी बहुत खट्टा था, तो देर न करते हैं इनके लिए, आपके लिए मतलब विनिंग प्राइस जो हमने रखा था 15 पानी पूरी कंप्लीट करने का 100 रुपये, तो हम आपको देना चाहेंगे, तो ये लीजिए। चलिए ठीक है, तो फिर अब देखते हैं अगला चैलेंजर कौन आता है और क्या वो 1 मिनट में 15 पानी पूरी कंप्लीट कर लेता है या फिर करते देखते हैं तो कौन आना चाहेगा अगले चैलेंज के रूप में। कौन आना चाहेगा? तो यहाँ पर काफ़ी लोग खड़े हैं तो यहाँ पर काफ़ी लोग खड़े हैं, लेकिन इसमें से कोई आना नहीं चाहता। लगता है इनको हम नहीं कंप्लीट कर पाएंगे। बहुत ही आसान है, बिल्कुल फ्री है, कोई भी पैसा नहीं लगेगा। तो देखते हैं कौन आएगा। तो हमको लगता है मतलब इस पानीपुरी चैलेंज में और कोई पार्टिसिपेट नहीं करता है। तो आई होप आपको वीडियो मेरी पसंद आई हो। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें। तब तक मिलते हैं एक नई चैलेंज वीडियो के साथ। धन्यवाद।